तो हेलो गाइस, तो हम इधर जंगल में घूम रहे हैं। यहाँ पर मैं बहुत दूर आया हूँ जंगल के अंदर। इधर देखिए पूरा इधर जंगल ही जंगल है, दूर दूर तक इधर एक भी घर नहीं दिख रहा। और मैं यहाँ पे जंगल में घूमने आया हूँ। यार देखिए कितने पेड़ लगे हैं यहाँ पे, बहुत सारे पेड़ लगे हैं यहाँ पे। ये देखिए इधर इधर साइड पे कुआं है। गर्मी तो बहुत है लेकिन गहरा है ना। ये देखिए ठेकेदार साहब तरफ ऐसे बकराई बुरी अभी आधा चीज हो गया, थोड़ा सा और रह गया है, इतना और तो उसका हमारा काम हो जाएगा इधर का कंप्लीट। फिर और दूसरी जगह जाना पड़ेगा। अभी ट्रैक्टर यहाँ पर चल रहा है।